चैनल और आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस अनबॉक्सिंग को शुरू करते हैं। अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप भी ये सोचते हैं कि सारे हेलमेट एक जैसे होते हैं तो इस अनबॉक्सिंग के बाद आपका भी माइंड चेंज होने वाला है। ऑल न्यू KYT TT रेवो हेलमेट, जो कि मार्केट का बहुत बड़ा हेलमेट है। मेरे एरिया में किसी के पास नहीं होगा, मैं लिख के दे सकता हूँ, बट मैंने लेके रखा हुआ है काफ़ी टाइम से, बट मैंने भी यूज़ नहीं किया हुआ है क्योंकि मेरे पास इसकी एसेसरीज़ नहीं मिलती थी। तो अभी मैंने कल रात ही मैंने एसेसरीज़ ऑर्डर करी हुई हैं, तो देखते हैं वो एसेसरीज़ कब तक आती हैं। बाकी मैं तब तक मैं आपको हेलमेट दिखा देता हूँ। तो ये रहा अपना KYT का हेलमेट। इस पर बड़े बड़े वर्ड्स में लिखा हुआ है KYT वर्ल्ड क्लास का हेलमेट है, और इसकी मैं अनबॉक्सिंग आपको करके दिखाता हूँ। और जब बॉक्स इतना बढ़िया है, ब्रांडिंग इतनी अच्छी है, तो भाई हेलमेट कितना बढ़िया होगा, तो ये सोच के देखना आप पहले। तो इसको मैं खोल के दिखाता हूँ, ठीक है, जल्दी से। तो दोस्तों ये खुल चुका हमारा हेलमेट, और ये रहा फर्स्ट लुक ऑफ आवर KYT TT हेलमेट। और ये कितना भाई सुंदर लग रहा है भाई, कितना बढ़िया हेलमेट है, कितना सेक्सी हेलमेट है। और इसकी जो कुशनिंग है एकदम भाई बढ़िया है। और इसको पीछे से देखना, ये मिलेगा आपको ISI और ECE सर्टिफाइड। और इसमें एक चीज़ और है, ये है आपकी इमरजेंसी पैडिंग। इनकेस अगर कोई भी सीरियस इंजरी होती है तो आपको डायरेक्टली हेलमेट नहीं उतारना है कहीं पे भी। और अगर जिस बंदे ने भी हेलमेट पहना हुआ है तो अगर उसमें ये रेड कलर का साइन है दोनों तरफ से, ये होता है इमरजेंसी पैडिंग। और इसमें आप कैसे यूज़ कर सकते हो, तो इसमें आपको डायरेक्टली हेलमेट नहीं उतारना है बंदे का, तो आपको इसमें सीधा पहले फुल यहाँ पे उंगली डालनी है और सीधा इसको झटके से बाहर की तरह, जिससे पैडिंग आपकी बाहर आ जाएगी और ईजिली आपका ये हेलमेट बाहर निकल जाएगा। तो ये इसका एक सेफ्टी फीचर है और मोस्टली रेसिंग में भी यूज़ होता है। तो दोस्तों इसमें आपको एयर वेंटिलेशन भी बहुत अच्छा मिलने वाला है। इसमें चिन की तरफ से एक वेंटिलेशन मिलेगा आपको, एक हेड पे मिलेगा, और लेफ़्ट और राइट दोनों तरफ से एक ये रहा और एक तरफ से ये रहा। एयर वेंटिलेशन के मामले भी हेलमेट कम नहीं है। बात करें इसके लुक की तो भाई आपको लुक तो दिख ही रहा होगा। और ये हेलमेट मैं आपको पहन के भी दिखा देता हूँ कैसा इसका लुक आ रहा है पहन के। तो कुछ इस तरह का इसका लुक आ रहा है। तो दोस्तों ये आपको हेलमेट कैसा लगा, आप भी इसको अगर परचेस करना चाहते हैं तो आप इसको खरीदने जा सकते हैं करोल बाग चोपड़ो ऑटोमोबाइल्स पे। बट जैसे मैंने आपको पहले बताया कि उससे पहले एक बार इसकी एसेसरीज़ पूछ लेना, उसके पास अगर अवेलेबल है तो ही लेना, वरना इसकी एसेसरीज़ ईजिली अवेलेबल नहीं मिलती। तो दोस्तों बॉक्स के अंदर सिर्फ ये हेलमेट मिलने वाला है और ये आपका हेलमेट के लिए बैग मिलने वाला है। और बात करें इसके प्राइस की तो मैं आपको इसके प्राइस के बारे में बताता हूँ। हेलमेट का जो एक्चुअल प्राइस है वो है 8,500 रुपये का, और ये मैंने जनवरी में लिया था। और इसके बदले मैंने अपना एक हेलमेट एक्सचेंज में दिया था क्योंकि उस टाइम एक्सचेंज का ऑफर चल रहा था, तो मैंने इसके बदले अपना स्टील बर्ड का रोबोट हेलमेट दिया था, जो कि अराउंड मैंने 2,000 रुपये का लिया था। तो उसको रिप्लेस करके मैंने ये वाला हेलमेट लिया और ये मेरे को 5,999 का पड़ा। तो 6,000 रुपये का, तो 2,500 रुपये का इसमें मतलब लेस हुआ। और वैसे हेलमेट में कोई दिक्कत नहीं है, हेलमेट बहुत अच्छा है, दिखने में बहुत अच्छा लगता है और काफ़ी कूल लगता है इसको पहनने में भी। बट इसकी पैडिंग जो है आपको शुरू शुरू में थोड़ी सी टाइट लगेगी, लेकिन जैसे जैसे आप इसको पहनोगे तो ये हेलमेट बाद में एडजस्ट हो जाएगा। और दोस्तों ये रहा चोपड़ा ऑटोमोबाइल्स का कार्ड, और इसमें आपका एड्रेस भी लिखा हुआ है, एड्रेस आप देख सकते हैं। और इसमें 2 नंबर दिए हुए हैं, अगर आपको कोई क्वेरी करनी हो तो आप पहले पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे डायरेक्टली DM कर सकते हैं, और एड्रेस मैंने आपको दे ही दिया है। और अगर आपको परचेस करने जाना है ये हेलमेट तो एक बार आप पहले उस नंबर पे कॉल कर लेना और क्वेरी ले लेना अपनी, क्योंकि कभी कभी इनके पास एसेसरीज अवेलेबल नहीं होती। तो एसेसरीज इसके लिए बहुत ज़रूरी है हेलमेट के लिए, खासकर तो एंटी फॉग और रेन फिल्म तो चाहिए। और इसकी जो दूसरी अनबॉक्सिंग होगी हमारी डे एंड नाइट वाइजर की और उसके साथ एंटी फॉग की, तो उसको देखना मत भूलना। और वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो KYT का हेलमेट लेने जा रहे हैं करोल बाग। तो मिलेंगे जल्दी नए अनबॉक्सिंग में।